मुंबई के थोड़ा सा आगे एक टाउन है विरार, एक बहुत इम्पोर्टेंट टाउन बन गया है क्योंकि विरार लोकल जो है वो वहीं से चलती है और वहीं जाके रुक जाती है। उस जगह पर शुरुआत हुई एक ऐसी डिश की जिसका नाम है चिकन भुजिंग। तो भूजना बोलते हैं जब किसी चीज़ को भूनते हैं, भूजते हैं, राइट। तो जैसे हर चीज़ को हम एंग्लीफाई कर देते हैं ना, थोड़ी सी अंग्रेजी डाल देते हैं तो सुंदर लगने लग जाती है, तो वैसे